हेलो दोस्तों, मैं हूं अमन। आज हम अपने इस रोबोटिक बर्ड को वायरलेस दिमाग देने वाले हैं, यानी कि इसका वायरलेस कनेक्शन करने वाले हैं। पिछले वीडियो में मैंने कहा था कि वायरलेस बनाने के लिए हमें ट्रांसमीटर और रिसीवर की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये रहा हमारा ट्रांसमीटर और रिसीवर। चलो जल्दी से इसका कनेक्शन करते हैं। तो फाइनली रोबोटिक बर्ड का कनेक्शन हो चुका है और ये देखिए यह कितने अच्छे से वर्क भी कर रहा है। अब बारी है इसके सबसे बड़े चैलेंज की, क्या यह हवा में उड़ पाएगा। इसकी लाइव फ्लाइंग टेस्टिंग हम कल वाली वीडियो में करेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।